ये लगा ही लगा। और सबसे ज्यादा आज के लेट में ये चल रहा है कौन सा एडीएम चल रहा है। एक ही इसमें ऑडियो और वीडियो, लेकिन एडीएमआई में बड़े ज्यादा से ज्यादा कैसे तकलीफ होती है कि किसने अगर 5 साल से एडीएमआई इस्तेमाल ही नहीं किया तो ये जो कनेक्टर है ना काम नहीं करता। तो इसको क्या करना, सबसे पहले फ्लोर मार, क्या करना फ्लोर मार लेना। और हो सके तो जो थिनर रहता है, थिनर ब्रश में लेके डलने वो तीनों से इसने क्या किया है, इसको क्लीन कर देने का। क्योंकि यहाँ पे कैसा है सिर्फ कार्बन है, तो कार्बन के माध्यम से भी एडीएमआई रहता वो काम नहीं करेगा। और एक जब भी अपन एडीएमआई लगाते हैं क्या रहेगा कि तुरंत में थोड़ा सा लगा रहेगा, यहाँ से कनेक्शन जाएगा पैनल लगे। उसके बाद ये देखो ये है वो पावर, देख इधर जाएंगे, ये स्विच अलग दिया उसने और ये है वो ऑन। उसके बाद में ये देखो ये